أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا فتحنا لك فتحا مبينا ليغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيم وينصرك الله نصرا عزيزا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما صدق الله العظيم. محترم سامعین کرام، ناظرین کرام، آج 17-20 رمضان المبارک یوم فتح مکہ ہے اور اسی کی مناسبت سے سورہ فتح کا پہلا رکوع ابتدائی آیات میں آپ کے سامنے تلاوت کیا ہوں. فتح مکہ جو اسلام کی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسلام کی فتح ہے اور تمام مسلمانوں کی فتح ہے، ایمان والوں کی فتح ہے. اور اس مقدس مہینے میں، ماہ مبارک میں، 20 رمضان کو یہ فتح حاصل ہوئی اور اسلام کی پہلی جنگ بدر، جس کو غزوہ بدر بھی کہا جاتا ہے، وہ بھی اسی ماہ مبارک کی 17 تاریخ کو ہوئی. اور 20 رمضان المبارک کو مکہ فتح ہوا. تو یہ بہت بڑی مسلمانوں کی، ایمان والوں کی کامیابی ہے، کیونکہ اسلام بہت ہی کمزوری سے اٹھا اور حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اکا و تنہا اس دین حق کو لے کے اٹھے اور پورے عرب پر، اس کے بعد پوری دنیا پر حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا دین غالب آیا. یہ سوائے اللہ تبارک و تعالیٰ کے دوسری ایسی اور کوئی ایسی طاقت نہیں ہے جو ہر قدم پہ کم تعداد ہونے کے باوجود، کم ہتھیار ہونے کے باوجود، اور دشمن خطرناک سے خطرناک سامنے ہونے کے باوجود اللہ تعالیٰ یہ کامیابی عطا فرمایا. تو یہ محض حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض اور آپ کی روحانی طاقت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت دنیا میں اسلام کو کامیابی عطا فرمائے، اسی کا ذکر اللہ تعالیٰ تیسری آیت میں اس کی بیان فرماتا ہے، وَيَنصُرُكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. اوپر بیٹھیے، آخر باہر سے بولتے ہیں، وَيَنصُرُكَ اللَّهُ نَصْرًا عَزِيزًا. تو یعنی اللہ تعالیٰ بہت ہی زبردست نصرت فرمائی، مدد فرمائی مومنین کی کامیابی. السلام علیکم. السلام علیکم. یہ سورہ چونکہ صلح حدیبیہ سے اس کا تعلق ہے اور صلح حدیبیہ کے، یعنی صلح کے بعد یہ سورہ نازل ہوا، سورہ فتح، جس میں مسلمانوں کی کامیابی اور کامرانی کا تذکرہ ہے اور فتح کو اللہ تعالیٰ فتح مبین فرمایا. اور یہ فتح مبین صحابہ اکرام خاص کر فرماتے ہیں کہ جب فتوحات ہوئے، کامیابی پر کامیابی ملنے لگی، تو سمجھ میں آیا کہ حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو صلاح تھی وہ گویا کہ ایک فتح مبین سب سے بڑی فتح ہے. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ابتدا میں جب یہ صلاح ہوئی تو
आपको बहुत से सहाबा इकराम को समझ में नहीं आया कि हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह कर रहे हैं, तो आप फरमाते हैं कि क्या अल्लाह के रसूल आप अल्लाह के रसूल नहीं हैं? तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बेशक मैं अल्लाह का रसूल हूँ। और ख्वाब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब की बिना पर यानी जंग अहज़ाब के बाद यानी जंग खंदक के बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्वाब देखा था कि हम मक्के में दाखिल हो रहे हैं अमन के साथ। लक़द सदक़ल्लाह इसके आखिरी रुकू में अल्लाह ताला फरमाया कि लक़द सदक़ल्लाह रसूलहु रुया बिल हक़, यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रोया यानी ख्वाब देखा वो बिल्कुल बरहक है कि आप आमिनीना मुअल्लिकीना रुउसकुम व मुक़स्सिरीन, यानी आप दाखिल होंगे वहां पर कुछ मुसलमान कसर कराएंगे बाल कम करेंगे, कुछ अलग कराएंगे बाल पूरे सर से मुढ़ाएंगे। तो ये बशारत हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखे और सहाबा इकराम को सुनाए। सुनाने के बाद में 1400 सहाबा इकराम के साथ हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक़त के महीने में यानी ज़िलहज से पहले ज़िक़त है, ज़िक़त के इब्तदाई तारीख में हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से मक्का के लिए रवाना हुए, इरादा उमरे का था। तो उसके बाद में जब करीब पहुंचे तो मशरिकी ने मक्का को ये पता चला कि 1400 की तादाद में मुसलमान यहाँ पर आ रहे हैं, तो वो फौरन वहाँ से बड़े बड़े जो रईस थे सरदार मक्का के वो आके रोक दिए हुदैबिया के मुकाम पर। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रुक गए। रुकने के बाद वो लोग हालांकि ज़िक़त और ज़िलहज ये दो महीने हुरमत के माने जाते हैं, और अरब का ये दस्तूर था दौरे जहालत में भी कि कोई भी अगर दुश्मन जानी दुश्मन भी अगर वो हुरमत वाले महीने में अल्लाह के घर की ज़ियारत के लिए आए तो वो रोकते नहीं थे, नहीं रोकते थे। मगर मुसलमानों की ऐसी हैबत उनको तारी थी कि वो अपने तमाम असूलों को और तमाम उनके अपने एतकादात को सब भुला दिए और हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा इकराम को रोक दिए हुदैबिया के मकाम पर। तो उसमें सहाबा इकराम क्योंकि एहराम बांधकर निकले थे उमरे का इरादा था, तो ये सारे चीज़ें हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप बताने के बावजूद भी हम जंग के लिए नहीं आए बल्कि हम ज़ियारत बैतुल्लाह की ज़ियारत के लिए उमरा के लिए आए हैं, मगर वो लोग यकीन नहीं किए और यहाँ तक के सहाबा इकराम हथियार भी नहीं थे और क़ुरबानी के जानवर क्योंकि उमरे के लिए जाते हैं या हज के लिए जाते हैं तो क़ुरबानी के जानवर लेके जाते हैं, तो वो वहाँ पर बताने के बावजूद भी वो लोग यकीन नहीं किए और ये बर्दाश्त भी नहीं कर रहे थे मुसलमानों को क्योंकि जंग बदर हुई थी, जंग अहद हुई, फिर जंग खंदक हुई, उसमें ख़तरनाक जो है ना शिकस्त मशरिकीन मक्का की हुई थी। उसके बाद वो लोग जो है इसको पसंद नहीं करिए कि मुसलमान यहाँ पर बैतुल्लाह में दाखिल हो। बहरहाल बहुत से मसलियतें करके वो सुलह करने की कोशिश किए, आखिरकार सुलह के लिए बार बार वो मुतालबा करने के बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुलह के लिए राजी हुए, जिसको जो है यानी सुलह करके अहद करना था। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शर्त रखे और वो लोग भी जो है अपनी तरफ से बहुत से जैसे उरवा आया उसके बाद में बहुत से लोग आए और मुतासिर होकर मुसलमानों से वो जाकर अपने मक्के में ऐलान करने लगे कि ये सिर्फ हज के इरादे से आए, लेकिन वहाँ के जो मुशरिकीन थे और भी दूसरे अबू सुफियान वगैरह वगैरह तो वो जो है मुनासिब नहीं समझे कि मुसलमान यहाँ पर दाखिल होंगे तो लोग बर्दाश्त करेंगे या वो यहाँ पर मुसलमान दाखिल होने के बाद अपने दीन का ऐलान करेंगे, ये सारे चीज़ें उनके नज़र में थे। तो आखिरकार सुहैल बिन आम्र जो बहुत दानिशमंद और बहुत ही जो है फसीह लिसान समझा जाता था उसको कुरैश की तरफ से जो है ना हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भेजे। भेजने के बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 8 दिन 15 दिन तक जो है वहाँ पर हुदैबिया के मकाम पर मुकीम रहे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो जब सुहैल आए तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाए कि सुहैल आए हैं काम सहल हो जाएगा, तो मतलब सहल के माने आसान है, आसान हो जाएगा। तो वो भी बहुत से कंडीशंस रखता गया
तो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बात उसमें पूरी जो है बुनियादी तौर पर और पूरी ताकत से आपने ये मनवाया कि हम और तुम 10 साल तक जंग नहीं करेंगे। ये मेन हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुद्दा था, 10 साल जंग नहीं करेंगे, बाकी तुम्हारे जो भी शरायत हैं हम उसको जो है तस्लीम करने के लिए तैयार हैं। तो बहरहाल उसमें वो बहुत से शरायत रखे कि मोहम्मद रसूलुल्लाह की तरफ से जो सुलह लिखा जा रहा था, तो मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो सहेल बिन उमर ये कहता है कि रसूलुल्लाह अगर हम मानते तो आपसे जंगी क्यों करते, हम रसूलुल्लाह आपको नहीं मानते इसलिए आप रसूलुल्लाह मेट दें। तो हजरत अली करमल्लाह जी वो सुलहनामा लिख रहे थे, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मोहम्मद रसूलुल्लाह मेटो, मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखो। तो हजरत अली करमल्लाह जी फरमाते हैं कि या रसूलुल्लाह हम जो है इसके लिए मरने मिटने के लिए तैयार है, मैं आपका नाम नहीं मिटाना, मैं जो है मेरी जरूरत नहीं हो रही कि मैं आपका नाम मिटा दूं। तो खुद हजर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोहम्मद रसूलुल्लाह मिटाकर मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लिखे। और इसमें के मक्के से अगर कोई मदीना आ गया मक्के वाला, तो मदीने वाले वापस कर देंगे, और मदीने वाला मुसलमान कोई अगर मक्के में आया तो हम उसको वापस नहीं करेंगे। तो बहरहाल और इस साल तुम जो है हज या उमरा नहीं करेंगे, यहीं से वापस लौट के चले जाएंगे। तो सहाबा इकराम हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि ये जो जानवर हैं कुर्बानी के और ये उमरे के हम इससे लेके आए हैं, तो इस साल हम करके जो है ना करने दो। तो बहरहाल वह सख्ती से इस बात को जो है ना रोके कि आप इस साल उमरा नहीं करेंगे। तो फिर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस बात को तस्लीम किए कि ठीक है हम इस साल उमरा नहीं करेंगे, लेकिन ये बात सबसे बुनियादी तौर पर हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनवा लिए कि 10 साल तुम और हम जो है वो जंग नहीं करेंगे। तो ये सुलह थी जिस पर सहाबा इकराम भी ये समझे कि हम 1400 की तादाद में हैं, हम इनसे मुकाबला करेंगे, जाकर अगर वो लड़े तो हम तो लड़ने का इरादा तो नहीं था मुसलमानों का, लेकिन जबरदस्ती वो हमको दबा रहे हैं और इस्लाम को कमजोर देख रहे हैं, तो हम तो मारने और मिटने के लिए तैयार हैं। और इसके अलावा हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और बैत रिजवान भी लिए कि हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला की शहादत की अफवाह फैल गई थी। तो बहरहाल एक जो है मुसलमानों के अंदर जज्बा भी था लड़ने का, और अगर वो अगर जंग थोप देते हैं या हमारे साथ मुकाबला करते हैं तो हम पीछे नहीं हटते, ईमान के मामले में दीन के मामले में हम कोई जो है ना इसमें कंप्रोमाइज नहीं करते। तो बहरहाल ये चीज थी, लेकिन हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके तमाम जो है ना शरायत को मंजूर किए, सिर्फ एक जो है ना बात को मनवाई कि हम और तुम 10 साल जंग नहीं करेंगे। तो ये मसला किसी को भी समझ में नहीं आया, सहाबा इकराम में से भी बहुत से हजरत उमर रजी अल्लाह तआला जैसे जलील कदर साहबी, आप जो है ना सवाल करते हैं हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से क्या आप अल्लाह के रसूल नहीं है, तो हजरत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं बेशक मैं अल्लाह का रसूल हूँ। तो क्या आपका जो ख्वाब है वह सच्चा नहीं है, तो बिल्कुल मेरा ख्वाब सच्चा है। तो फिर आप ये सुलहनामा ऐसा गोया के बाजार तौर पर एक धपकी नामा की तरह जो है ना आप ये सारे उनके शर्तों को और उनके जो भी कंडीशंस थे आप उसने मंजूर कर लिए। तो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते कि बेशक मैं अल्लाह का रसूल हूँ और इसमें कोई शक नहीं है। और दूसरा है कि ख्वाब का मामला, तो ख्वाब तो वो कभी भी पूरा हो सकता है कि मैं तो ये तो नहीं कहा कि इसी साल हज जो है ना हम या उमरा करेंगे, आइंदा साल भी हो सकता है, उसके बाद भी हो सकता है। तो बहरहाल ये फरमाने के बाद सहाबा इकराम तो बहुत ही जो है ना मगमूम थे या बहुत ही जो है ना वो मुतफक थे इस सुलह की वजह से। लेकिन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जो है ये वहीं पर सुलह हुदैबिया के मकाम पर ही जो है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जो जानवर थे उनको ज़बह किए, हुक्म दिए, बाद सहाबा तो करने के लिए राजी भी नहीं हुए। तो हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते क्या बात है कि मैं हुक्म दे रहा हूँ और ये लोग जो है ना ज़बह जानवर जो इसके कुर्बानी के वो कुर्बानी नहीं दे रहे। तो बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप खुद अमल कीजिए, आपको देखकर वो लोग भी जो है करेंगे, वो पसपुश हैं और ये सुलह की वजह से उनके दिलों में बहुत जो है ना वो थोड़ा सा वो गम या इस तरीके की जो है उनके दिलों के अंदर वो छाई हुई है, फिक्रमंद हो गए। तो खुद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जो है जानवर ज़बह करें तो सहाबा इकराम भी, जबकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल कर रहे हैं तो सहाबा इकराम भी तमाम जानवरों को ज़बह करते। बहरहाल ये सारा वाकया होने के बाद जब ऊंट पे सवार होकर वापस मदीने की तरफ लौट रहे थे,
तो ये आयत नाजिल यानी ये सूरा जो है पूरा सूरा नाजिल हुआ, इन्ना फतहना लका फतहा मुबीना लियग़फिरलक अल्लाहु मा तक़द्दमा मिन ज़म्बिका वमा तअख़्खरा वयुतिम्मु निअमतहु अलैका वयहदिका सिरातम मुस्तक़ीमा। इसमें है कि इन्ना फतहना, हमने तेरे लिए एक खुली फतह की राह खोल दी है। ये यानी जो है ये खुली फतह है। जब सहाबा इकराम के दिलों पर एक जो है ना ठंडक नाजिल हुई कि अल्लाह ताला की तरफ से जो सुलह हुई, अल्लाह खुद जो है ना इसकी तायद फरमा रहा है कि ये हमारे लिए फतह है, क्योंकि सहाबा इकराम अल्लाह पर और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कामिल यकीन कामिल और जो है ना ईमान रखने वाले थे, तो उनके दिलों को तस्कीन हुई। और इसमें खास बात कि हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला आपका एक वाहिद वजूद ऐसा है कि जैसा सुलह जो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किए तो फौरन आप आमन्ना व सद्दकना फरमाए, और हजरत उमर रजी अल्लाह ताला ने जो सवाल किए थे तो उस पर हजरत सिद्दीक अकबर रजी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उमर तुम जो है अल्लाह के रसूल से इस तरह सवाल मत करो, अल्लाह के रसूल जो कुछ करते हैं वो अल्लाह के हुक्म से करते हैं। ये आप जो है ना आप हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिल को या दिली कैफियत को जो है ना आप समझे हुए थे, या आपके जज्बात गोया के हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जज्बात एक थे और आप हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिली कैफियत को समझने वाले थे, इसलिए आप जो है ना हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलवत में जलवत में तमाम चीजों में जो है आप राजदार और जो है हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तमाम इन चीजों को समझने वाले थे। तो बहरहाल इसके बाद में जब ये ऊंट पे सवार थे ये सूरह नाजिल हुआ जिसमें अल्लाह ताला फरमाया इन्ना फतहना लका फतहा मुबीना, और सहाबा इकराम खासकर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला बाद में ये कहते थे कि लोग ये समझते हैं कि मुसलमान के फतेह मक्का जो है हमारे लिए फतह है, लेकिन हम ये समझते हैं कि सुलह हुदबिया हमारे लिए फतह है। यानी ये सुलह हुदबिया से इतनी बरकत जो है ना मुसलमानों को मिली, जाहरा तौर पर तो समझ में नहीं आ रहा, इसलिए हजरत साहब फरमाते हैं रुश्द के राज को कुरान में लिखा है ऐसा जाहरा नुस्ख हो बातिन में नतीजा अच्छा। यानी जिस तरह फिजर अलैहिस्सलाम का वाक़ा है सूरह कहफ में कि बज़ाहिर तो वो नुकसान नजर आ रहा है कि बच्चे को जो है वो कत्ल कर दे रहे हैं, दीवार उठा रहे हैं गांव में भूखे प्यासे दीवार उठा रहे हैं और जो है कश्ती को सुराख डाल रहे हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जो फिजर अलैहिस्सलाम के साथ इल्म लदुनिया हासिल करने के लिए गए थे, वो वाक़ा अगर सूरह कहफ का अगर पढ़ेंगे तो सारी बातें जाहिरा तौर पर उल्टी नजर आ रही, लेकिन उसकी जो मारिफत है और उसका जो इल्म इरफान है वो जो है बहुत माना खैज है, नतीजा बख्श है और जो है ना बहुत फैज रसा है। तो इसी तरह सुलह या सुलह हुदबिया धीरे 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 इस तरह जो है सहाबा इकराम के अंदर ईमान की जो है ना बुनियादों को इस तरह मजबूत किया कि सुलह हुदबिया से लौटने के बाद सबसे पहले हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या किए, मदीने में जाने के बाद जितने अतराफ के जो कबाइल थे और दावत इस्लाम जो ईरान को दावत इस्लाम दिए और हबशा को दावत इस्लाम दिए और रूम को दावत इस्लाम दिए, सुलह हुदबिया के बाद जो है ना हुआ, क्योंकि जो मुशरिकीन मक्का थे ये बार बार मुसलमानों पे जंगे बदर, फिर थोड़े दिन के बाद में जंगे वहद, फिर उसके बाद थोड़े दिन के बाद जंगे खंदा खनी जंगे एहजाब, ये जंगों पर जंगे ऐसे थोप रहे थे कि तबलीग इस्लाम खुलकर जो है सहाबा इकराम कर नहीं सक रहे थे, दावत इस्लाम यानी पैगाम इस्लाम का पहुंचा नहीं सक रहे थे। तो इसलिए हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 10 साल जो सबसे बड़ी जो ताकत मक्के की बार बार जो सबसे ज्यादा बड़े जो दुश्मन मुसलमानों के थे इनके हाथ जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब बांधे, ये बहुत बड़ी जो है ना हिकमत अमली थी हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कि हम जो है मासूम लोगों को यानी बहुत से ऐसे नरम दिल के लोग थे वो इस्लाम धड़ाधड़ जो है ना इस्लाम कबूल करना चाहते थे, लेकिन ये अरबों की या जो है मक्के के लोगों की जो है बर्बरियत की वजह से या इनके तशद्दुद की वजह से और इनके जुल्म और जबर की वजह से बहुत से लोग जो है ना डर कर वो कबीले इस्लाम के अंदर आने के लिए डरते थे घबराते थे। तो ये हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनकी जो है हाथ बांध दिए 10 साल तक हम और तुम जो है वो जंग नहीं करेंगे, और इसमें एक चीज ये भी थी कि जो लोग तुम्हारे साथ यानी मुशरिकीन मक्का अहले कुरैश उनके साथ जो रहना जो कबीले रहना चाहते हैं वो तुम्हारे साथ रहें और जो कबाइल हमारे साथ रहना चाहते हैं वो हमारे साथ रहें, इसमें आजादी थी। तो बहुत से कबीले वो मुशरिकीन मक्का के साथ हुए और बहुत से कबीले जो है वो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हुए उस वक्त में। तो बहरहाल ये सुलह होने के बाद हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मक्का लौटे, मक्का जो यानी मदीना लौटे, मदीना लौट के आने के बाद 1400 सहाबा जो थे, 1400 सहाबा वो 1400 सहाबा को लेकर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सबसे पहले खैबर को फतह करे, जो खैबर है
मदीना से तकरीबन 150 किलोमीटर का जो है ना फासला है ये खैबर का। तो वहां पर क्योंकि ये यहूदी बार बार जो है, जब ये जंगे खंदक हुई, जंगे खंदक के बाद जो है मुशरिकीन से, जंगे बदर के बाद से ही ये जितने भी जो है बनू बनू नसीर के, जो मक्के मदीने के अंदर भी जो कबीले बसे हुए थे यहूदियों के, और दूसरे खैबर के जो यहूदी थे अतराफ के और कुछ मुनाफिकीन, ये मुशरिकीन मक्का से मिलके मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करते थे। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब जो है मदीना आए, मदीना आने के बाद उन्हीं 1400 सहाबा को लेकर खैबर गए, वापस जब सुलह करके आए तो वो लोग समझे कि अब इनको जो ना हज भी करने नहीं दिए, यानी उमरा जो जाने नहीं दिए, और ये लोग वहां से सुलह करके लौटे हैं। उन लोगों को ये था कि इन लोगों को जलील करके भेजे। लेकिन जैसा ही हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना आए, आने के बाद फरमाए कि जो सुलह हुदैबिया में जो सहाबा मौजूद थे वही जो है यहाँ पर खैबर को आए, दूसरे दूसरे जो है ना सहाबा, दूसरे दूसरे लोग जो है ना इसमें आने के लिए, क्योंकि मदीने के बहुत से लोग लड़ने के लिए मुआहदा करे थे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ। तो खैबर गए, खैबर में वहां पर तकरीबन 15 दिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खैबर में रहे, और छोटे छोटे जो किले थे उनको फतेह करे, और यहूदियों के जो है ना परख चढ़ गए उसमें, और आखिरी जो सबसे बड़ा जो है ना जो दरवाजा था किले का, दरे जो दर यानी दर माने दरवाजे कहते हैं, तो वो था। तो वो बार बार जाके हमला कर रहे हैं, यहूदी पूरी ताकत से मुसलमानों का मुकाबला कर रहे थे, बच्चों को और जो है ना औरतों को, सभी सभी को जो है वो मैदान में लेके आए थे मुसलमान से मुकाबला करने के लिए। जब जो है पूरे जानिसारी के साथ, जवा मर्दी के साथ सहाबा इकराम मुकाबला करे, और आखिरी में हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जब वो बड़ा जो किला था वो पता नहीं हो रहा था, बड़ा दरवाजा, तो उस वक्त हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि मैं कल उसके हाथ में अलम दूंगा, उस जो है ना खुशबख्त मुसलमान के हाथ में जो अल्लाह उसके रसूल उससे मोहब्बत करते हैं, उसके हाथ में मैं अलम दूंगा जिससे अल्लाह और अल्लाह का रसूल दो मोहब्बत, दोनों भी मोहब्बत करते हैं, और अल्लाह ने उसके हाथ में फतह रखी है, वो जो है ना फतह करेंगे। तो हर सहाबी का ये जो है वो ये था दिली जो है ना जज्बा इरादा था कि ये नेमत जो है ना मेरे हक में आए, सभी दुआ करते थे। लेकिन हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दूसरे दिन हजरत अली करम अल्लाह जी मौला अली को जो है बुलाते हैं, बुलाकर जो है आप जो है ना उनसे अलम देने के लिए जो बुलाते हैं, तो उनके आंखों में आशुब चश्म यानी आंख जो है ना पक गई थी, आपकी आंख आए थे। तो उस वक्त जो है फरमाए कि मेरे आंखों में जो है ना दर्द है, आंख जो है ना आशुब चश्म हुआ है। तो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना लुआब जो है ना अपना लुआब दहन जो है निकाल कर हजरत अली करमल्लाह जी की आंख में लगा, जिससे आपकी आंख शिफा हुई। और तारीख में आता है कि पूरी जिंदगी भर, उम्र भर हजरत अली करमल्लाह जी को कभी जो है ना आशिब चश्म नहीं आए, इसके बाद में जो लुआब दहन हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लगाए थे। तो हजरत अली करमल्लाह जी गए, जाने के बाद जो है ना वो किला जो है फतेह करे, और इसमें के तकरीबन जो है 35 जो है ना यहूदियों को हुजूर नबी हजरत अली करमल्लाह जी तन्हा जो है ना कत्ल किए, और उसमें एक जो है ना मरहब बहुत बड़ा जो है ना शुजी और बहुत बड़ा बहादुर पहलवान यहूदियों का था, और उससे पहले उसका एक छोटा भाई था जिसको हजरत अली करमल्लाह जी ने कत्ल किया, जो मुकाबले में आना था और खैबर में जो है ना वो दाखिल होने के लिए दरवाजे में नहीं दे रहे था, तो उसको कत्ल किए। फिर उसके बाद में ये जो है ना मरहब आया, मरहब को जो है ना पूरा लोहे में जो है जो ना अंदर दबा हुआ था, यानी लोहे में जो है ना पूरा लिपटा हुआ था। तो हजरत अली करमल्लाह जितना खतरनाक शदीद जो है ना हमला करे कि उसके जो है ना दो टुकड़े हुए मरहब के, वो जो है ना मरने के बाद में पूरे यहूदियों के अंदर जो है ना हैबत तारी, क्योंकि वो खुद जो है ना एक पूरी एक फौज का जो है बदल माना जाता था। वो जब वो जो है ना मरा तो उसके बाद पूरे यहूदी जो है ना घबरा गए, और वो जो दरवाजा था जिसको जो है तकरीबन जो है ना तारीख में आता है कि 40 साहबा या बाद में 70 साहबा जो खींच कर घसेट कर बाद में लेके गए, हजरत अली करमल्लाह तन्हा जो है उस जो है खैबर के दरवाजे को उखाड़ कर फेंक दिए। उसके बाद जो है वहां से जो माल गनीमत मिला, फिर यहूदियों को गिरफ्तार करे, और ये लोग जो है खतरनाक मदीने में जो बनु नजीर का जो ना कबीला था यहूदियों का, ये बदहदी करने वाला, बदहदी करके जो है जंगे खैबर में, जबकि मदीने पे अगर कोई हमला करे तो सब जो है ना मिलके उनका मुकाबला करेंगे, या हाथ करे थे यहूदी और दूसरे जो ईसाई सब जो है ना हाथ करे थे। लेकिन जो है वो जंगे खंदक में जब 10,000 की तादाद में जब वो मुशरिकीन मक्का आए तो ये लोग जो है ना भाग गए वहां से,
और सहाबा इकराम तन्हा रहे, सिर्फ 3,000 सहाबा इकराम थे उसमें, बाकी के पूरे मदीने के लोग जो है ये कैबर में जाके बस गए, पना लिए, दूसरे इलाकों में घुस गए और लड़ने के लिए नहीं आए, और ये समझे कि आप तो जो है ना मुसलमानों का बिल्कुल सफाया है। लेकिन अल्लाह आंधी और तूफान का ऐसा जो है नुसरत इलाही का मुजाहरा किया कि जो है ना पूरे जो 10,000 मुशरिकीन थे वो सब जो है ना तहस नहस हो गए, वहां से जो है ना रफू चक्कर हो गए, भाग गए। बहरहाल ये सारे बदहदियां हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नजर में थे। जब जो है सुलह हुदैबिया के बाद, क्योंकि अब वो मक्का के लोग तो आने वाले नहीं है, तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को लेकर खैबर फतह करे, फिर उसके बाद में जो है दावत इस्लाम दिए और तबलीग का ऐसा जो है ना स्पीड, यानी इतना जो है ना तेज जो है ना रफ्तार से मिशन जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शुरू किए कि सिर्फ दो साल के बाद ये लोग बदहदी करे। मक्के वाले जो सुलह हुदैबिया का जो सुलह हुआ था उसमें जो है 2 साल के अंदर जो है बनू गुरैज़ा के इसमें जो है मक्के में हमला कर दिए। उसके बाद में जो मुसलमानों के साथ था एक कबीला, उस पर हमला करे मक्के वाले, तो बहरहाल वो सुलह को तोड़ दिए थे। तो 2 साल के अंदर सहाबा इकराम 10,000 सहाबा इकराम का, बल्कि उससे ज्यादा, ये तो फतेह मक्का के लिए जो सहाबा इकराम गए 10,000 थे सहाबा इकराम, तो कितने 1400 सहाबा थे सुलह हुदैबिया में, और सिर्फ 2 साल के अंदर कितने हुए 1400 अगर निकालेंगे तो 7,500 सहाबा जो सिर्फ 2 साल के अंदर, 7,500 बल्कि 8,500 होते हैं, तो 8,500 जो है 600 होते हैं, तो यानी 2 साल के अंदर इतने लोग जो है इस्लाम में दाखिल हुए, और ये पूरा खैबर फतह हुआ, और यहूदी कसरत से जो मुसलमान हुए, ईसाई मुसलमान हुए, और जो उसमें दूसरे जो कबीले के छोटे छोटे कबीले के लोग जो दबे हुए थे वो जो है मुसलमान हुए, और बहुत से लोग जेर तसल्लु थे मुसलमानों के जो है इसमें उनके जो है इसमें आ गए, उनके जेर माने हुकूमत के जेर सुलह के अंदर आए। तो बहरहाल इस तरह हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तबलीग इस्लाम, और बड़े बड़े सहाबा हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला के सुलह हुदैबिया के बाद ईमान लाए, इस्लाम कबूल करे। फिर जो है ये जो सुहैल बिन उमर जो सुलह जुला के, ये भी जो है ना फतेह मक्का के करीब जो है ना ईमान लेके, और हजरत और जो है वो अम्र बिन अल आस जो है सबसे पहले जब हबशा को हिजरत करे थे, वहां पर जाके हबशा के बादशाह को भड़का के मुसलमानों के खिलाफ मुसलमानों को कटवाना चाहते थे, वो जो है सुलह हुदैबिया के बाद मुसलमान हुए। तो बहरहाल इस तरह बहुत से दानिशमंद लोग सहाबा जो मशरिक़ मक्का वो जो है ना दाखिले इस्लाम हुए, इस्लाम कबूल करे। अब उसके बाद चंद जो है ना शरीर लोग बचे हुए थे जो मशरिक़ मक्का में, जैसे अबू सुफियान है और दूसरे है जो अकरमा बिन अबू जहल है, ऐसे बहुत से जो लोग थे। तो बहरहाल ये बदहदी करने के बाद हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम, और ये सुलह तोड़ने के बाद अबू सुफियान वो मदीना जो है ना, क्योंकि अबू सुफियान को मालूम था कि अब तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकत बहुत मजबूत हो चुकी है, वो 1400 सहाबा का मुकाबला नहीं कर सके, वो सुलह के लिए आमदा हो गए। अब तो जो है इधर खैबर फतह हो गया है, फिर जो है ना हबशा के बादशाह को दावत इस्लाम दिए, उधर से जो है ना कसरत से मुसलमान हो चुके हैं, और बड़े बड़े जैसे खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला ये मुसलमान हुए थे। इससे जो है ना उन लोगों का बिल तकरीबन जो है ना जो बहादुरी का जो महाज था वो खाली हो गया था। अब वो डर कर जो है ना घबरा गए थे। अब ये सुलह जब एक तो बदहदी करने के बाद में लोगों के अंदर जो है वो जो बदहद है उनसे मुकाबला करने के लिए जो अहद पर जो पाबंद है उनके लिए तो जज्बा ईमान पैदा होता, जज्बा पैदा हो जाता। तो ये समझ के अबू सुफियान जो है ना दौड़ता हुआ वो मदीना आया। मदीना आकर जो है वो इल्तिजा करने लगा कि हमने जो है नहीं हाथ नहीं तोड़े, वो दूसरे जो है कबीले के लोग आकर हमला करे। लेकिन मक्के के चंद लोग भी जो है वो बनू गुरैज़ा को मारने के लिए, उनकी जो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हलीफ थे उनसे जो है मारने के लिए, यहाँ तक कि वो काबतुल्ला में भी आगे छुपे तो वहां पर भी जो है ना उन्होंने कत्ल किया। तो वो चीखते थे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आए मोहम्मद रसूलुल्लाह, आपका हम जो है ना साथ देने की वजह से ये लोग इतने जो है ना जालिम हो गए हैं कि गिलाफ़े काबा में हम हरम में भी अगर आए तो हम जो है ना ये पना नहीं दे रहे, ये कत्ल कर रहे हैं। तो उस वक्त वो आवाज जब जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुंची उनके जो है जुल्म इस्तेदाद की, और ये जो मजलूम जो अपनी आवाज है बुलंद किए, तो हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में जो है वो आवाज को सुनकर फरमाते हैं लब्बैक, हम जो है ना आ रहे हैं तुम्हारी मदद के लिए। लब्बैक जो है यहाँ सहाबा इकराम देखे हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तरह जो है ना आप जो ना आवाज लगा रहे हैं लब्बैक लब्बैक,
तो क्या जो है ना मामला है। तो हजरत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से जो है फरमाते हैं कि जो है मक्के वाले जो है कुरैश जो है ना वो हाथ को तोड़ दिए हैं, अब हम जो है उनका मुकाबला करने के लिए जाना है, उनको बचाने के लिए जो हमारे हलीफ थे उन पर जो ना जुल्म हुआ है और उनका जो है हम बदला लेने के लिए हम जो है यहाँ से जाना है। और एक बात हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम सहाबा से ये जो है अहद लिए कि इसको जो है किसी तरीके से भी मक्के वालों तक जो है ये आवाज या हमारा जो जो यहाँ पर जो प्लान है यानी हमारी जो तैयारी है वो किसी तरीके से जो है मक्के वालों तक नहीं पहुंचे, हम अचानक जो है ना उनके पास जो है वहां पर जाना चाहिए। तो ये बहुत से हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को बाहर भेजा करके कोई लोग यहाँ पर मक्के के दाखिल होकर हमारा ये राज लेकर ये पहुंचा ना दे के 10,000 की तादाद में यहाँ से सहाबा जो है ना आ रहे हैं। तो बहरहाल अबू सुफियान आने के बाद बहुत मिन्नत मिनाजत किया, हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला का हाथ पकड़ा, कभी जो है हजरत अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु का हाथ पकड़ा, कभी हजरत उमर हजरत अबू बकर से दे, कोई भी नहीं माने, सभी ये बोले कि जो है ना तू बदाहद है, अब तुम्हारा मुकाबला सिवाय जंग के और कुछ नहीं हो सकता, यहाँ से फौरन निकल के चला जा। यहाँ तक के बीबी हुम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा उम्मुल मोमिनीन जो अबू सुफियान की बेटी और हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहलिया यानी उम्मुल मोमिनीन थे, बीवी थे, वो जो है जब तारीख में आता है कि जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में हुजूर की चादर पे बैठने की कोशिश किया तो फौरन वो चादर उठा दिए, तो पूछे क्या है, मैं तुम्हारा बाप हूँ और जो है ये चादर पर मैं बैठ नहीं सकता, क्यों उठाए तुम चादर? तो बीवी उम्मे हबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा फरमाते हैं कि ये जो है हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुकद्दर जो है ना जो चादर है, तेरे जैसा नजीस इंसान इस पर नहीं बैठ सकता, हालांकि बाप जो है ना बाप है, बाप के लिए बेटी के दिल में कितने भी अगर जालिम हो तो मोहब्बत उमड़ जाती, और एक तो जो है वो मक्के में रहने वाला और ये मदीने में रहने वाले और दूर दराज मौके से आए तो ये जो है ना मोहब्बत फितरी जो है ना वो उबल जाती, लेकिन ईमान का कैसा जज्बा था, हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कैसा वालेहाना जो है ना मोहब्बत थी, ये सिवाय जो है अल्लाह की मोहब्बत दिलों में कूट कूट, जैसे कुरान करीम में अल्लाह ताला फरमाता है वल्लज़ीना आमनु अशद्दु हुब्बल लिल्लाह, के वो लोग ईमान वाले अल्लाह से जो है ना शदीद मोहब्बत करने वाले, ऐसे नहीं कि जो है ना देखा देखी जाहिरा चमड़े से वजा खता से मोहब्बत करने वाले नहीं थे, यहाँ से बुनियादों से और जो ना दीन से ईमान से जो है ना हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चाहने वाले थे, जैसे हदीस पाक में आता है ये जो है ला यकुन अहब्बा इलैही मिन वालिदिही व वलदिही व नासि अजमईन, यानी जो है ना वो मोमिन उस वक्त तक नहीं हो सकते जब तक के तुम्हारे माँ बाप भाई बहन से बढ़कर जो है अल्लाह के रसूल से मोहब्बत ना करे।